नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ दीदी माँ सत्यम गोविंद, योगा नेचुरोपैथी पंचकर्मा एक्सपर्ट। और ये वीडियो हम आप तक लाए हैं हमारे YouTube चैनल दीदी माँ सत्यम गोविंद ऑफिशियल के माध्यम से। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हस्त मुद्रा ज्ञान के बारे में, जो कि नेचुरोपैथी का एक अभिन्न अंग है। जिस प्रकार सुजोग, कलर थेरेपी, एक्यूप्रेशर, एक्यूपंक्चर नेचुरोपैथी का हिस्सा है, यहाँ तक कि आयुर्वेद भी नेचुरोपैथी का एक अभिन्न और महत्वपूर्ण अंग है। उसी प्रकार हस्त मुद्रा ज्ञान भी, हस्त मुद्रा की विशेषता ये है कि वो ये बताता है कि हमारा स्वास्थ्य हमारे अपने ही हाथों में छिपा है। अग्नि, वायु, आकाश, पृथ्वी और जल, अग्नि, वायु, आकाश, पृथ्वी, जल, ये पांचों उंगलियां 5 तत्वों की प्रतीक हैं, जो कि शरीर में किसी भी तत्व की कमी हो जाने पर हम अपने ही अंगुलियों द्वारा स्विचेस बना करके हम अपने शरीर का निदान कर सकते हैं, उसका उपचार कर सकते हैं बिना किसी एक्स्ट्रा मेडिसिन लिए। तो दोस्तों, आज हम 3 महत्वपूर्ण मुद्राओं के बारे में जानेंगे। यूँ तो हस्त मुद्रा में बहुत सारी मुद्राएं बनाकर आपके बहुत सारे रोगों का इलाज किया जाता है, किंतु आज हम 3 महत्वपूर्ण मुद्राओं के बारे में जानेंगे: ज्ञान मुद्रा, सूर्य मुद्रा व लिंग मुद्रा। इसको करने की विधि हम जानेंगे दोस्तों। इसका टाइम ड्यूरेशन, कितने समय तक किया जाना चाहिए, साथ ही कौन कौन सी बीमारियों का उपचार हम घर बैठे ही मुद्रा बनाकर कर सकते हैं। तो पहली मुद्रा के बारे में हम बात करेंगे, ज्ञान मुद्रा। इसे पहली उंगली व अंगूठे के टिप्स को मिला करके व बाकी अंगुलियों को सीधा रखते हुए इस प्रकार बनाया जाता है। आपने देखा होगा ऋषि मुनियों को तपस्या करते हुए, साधकों को मेडिटेशन में ध्यान लगाते हुए। ये मुद्रा जिन लोगों को नींद नहीं आती है, मानसिक तनाव रहता है, डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन, साथ ही पढ़ने वाले बच्चों के लिए ये मुद्रा रामबाण है। बुद्धिजीवियों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है ये मुद्रा। सो इस प्रकार से इस मुद्रा को बना के दोनों हाथ सीधे रख के आलती पालती बैठ के या किसी भी सुविधाजनक मुद्रा में बैठ करके इस मुद्रा का अभ्यास किया जाता है। दोस्तों, इस मुद्रा को कम से कम 20 से 30 मिनट तक रोज़ाना किया जाए, या किसी भी मुद्रा को 20 से 30 मिनट रोज़ाना किया जाए, तभी इसका लाभ प्राप्त होता है। लेकिन शुरुआती दौर में हम 5 से 6 मिनट, 10 मिनट तक इस मुद्रा की प्रैक्टिस करके समय को धीरे धीरे ज़्यादा बढ़ाया जा सकता है। इन मुद्राओं की खास बात यह है कि हम इसे एक हाथ द्वारा भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। यदि आप दूसरे फ़ोन से कुछ कार्य कर रहे हैं, कुछ राइटिंग वर्क कर रहे हैं, फ़ोन पे बात कर रहे हैं या कुछ और काम कर रहे हैं, तो आप केवल लेफ़्ट से या राइट से इस मुद्रा को बना करके टीवी देख रहे हैं, किसी से बातचीत कर रहे हैं। सो इस तरह के काम करते हुए भी केवल एक हाथ द्वारा भी हम मुद्रा की प्रैक्टिस कर सकते हैं। वैसे कोशिश करें कि जब भी मुद्राएं बनाएं तो दोनों हाथों से एक साथ ही इस मुद्रा को बनाया जाना चाहिए, या किसी भी मुद्रा को बनाया जाना चाहिए। दूसरी मुद्रा हम बात करेंगे सूर्य मुद्रा के बारे में। आपकी तर्जनी उंगली, जिसे रिंग फिंगर भी कहते हैं, उसे अंगूठे के जड़ में मिला करके अंगूठे से उसे दबाया जाता है और बाकी अंगुलियों को सीधा रखते हुए दोस्तों फिर हाथों को स्ट्रेट करके इस मुद्रा का अभ्यास किया जाता है। जिन लोगों का वज़न ज़्यादा है, शरीर में भारीपन लगता है, या वो मानसिक रूप से स्वस्थ होना चाहते हैं, या शरीर में उनको एनर्जी की कमी लगती है, उनके चेहरे का तेज कम हो गया है, ऐसे रोगी या विद्यार्थी इस मुद्रा की प्रैक्टिस करें। और यदि सूर्य के सामने बैठ करके सुबह के समय सूर्य मंत्र का जाप करते हुए ओम सूर्याय नमः,
ओम भार्गवे नमः, ओम आदित्याय नमः। इस प्रकार सूर्य मंत्र का साथ साथ में जाप करते हुए हम इस मुद्रा की प्रैक्टिस करें तो हमें और अधिक लाभ होगा। तीसरी मुद्रा की हम बात करेंगे, लिंग मुद्रा। इसे बनाने का तरीका है दोस्तों, आप दोनों हाथों की उंगलियों को परस्पर एक साथ मिला लें और लेफ्ट हैंड के अंगूठे को सीधा रखते हुए राइट हैंड के अंगूठे से हाथ को कवर करते हुए इस प्रकार इस मुद्रा को बनाना है। आप देख सकते हैं इस मुद्रा का अभ्यास भी शुरुआती दौर में 5 से 10 मिनट तक करके समय को बढ़ाया जा सकता है। 20 से 30 मिनट तक इस समय को ले जाना है। फिर से देख लें एक बार, दोनों हाथों की अंगुलियों को परस्पर मिला करके बाएं हाथ के लेफ्ट हैंड के अंगूठे को खड़ा रखते हुए दाएं हाथ से कवर करेंगे और अंगूठे को सीधा रखते हुए इस मुद्रा का अभ्यास करेंगे। आप किसी भी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ करके इस मुद्रा को बना सकते हैं। खांसी जुकाम या बहुत पुरानी सर्दी कफ किसी का ना जा रहा हो, माइग्रेन की समस्या हो, सर दर्द रहता हो, साइनस का प्रॉब्लम हो, ईएनटी प्रॉब्लम हो, यानी कि आँखों में, कानों में, गले में किसी प्रकार की परेशानी हो, दर्द रहता हो या कफ जम गया हो, तो उस कंडीशन में ये मुद्रा बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। इसे बनाने की विधि भी आप जान गए हैं। तीनों मुद्राएं ही बहुत उपयोगी हैं पढ़ने वाले बच्चों के लिए, बुद्धिजीवियों के लिए। जिन औरतों को स्ट्रेस रहता है, तनाव रहता है, काम का बोझ रहता है, किसी तरह की परेशानी है, वो सुखासन में बैठ करके ज्ञान मुद्रा का अभ्यास अवश्य करें दोस्तों। मैं उम्मीद करती हूँ इन तीनों मुद्राओं से आप स्वास्थ्य लाभ ज़रूर उठाएंगे। मुझे इजाज़त दीजिए, मैं नई नई वीडियो के माध्यम से और भी प्राकृतिक चिकित्सा का ज्ञान आप तक पहुंचाती रहूंगी। नई नई मुद्राओं के बारे में आपको बताती रहूंगी। नई नई बातों को जानने के लिए, स्टोरीज़ को शेयर करने के लिए, प्राकृतिक चिकित्सा व पंचकर्मा के गुणों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दीदी माँ सत्यम गोविंद ऑफिशियल। अब मुझे इजाज़त दीजिए। जय महाप्रभु जी की।